ये त्योहारों का सीजन आ रहा है, तो इसमें नई बात क्या है? नई बात? अरे नए नए ऑफर्स होंगे, नए नए स्कीम्स होंगे ट्रैक्टर पे। तो इसमें बड़ी बात कौन सी है? अरे सोनालिका हेवी ड्यूटी धमाका ऑफर मिलेगा इस बार। क्या? एक्साइटमेंट कैसे होगा कम जब सोनालिका हैवी ड्यूटी धमाका ऑफर में हो इतना दम।